प्रीति प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। प्रीति कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। प्रीति जी कृपया अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। प्रीति अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दिल और मैं लेकर आया हूँ प्रीति नाम की रिंगटोन। प्रीति आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आप भी किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं, कोई भी नाम हो, किसी भी तरह का नाम हो, तो अपना नाम बताएं हमें कमेंट बॉक्स में, अपना नाम बताएं हमें और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब